शादी के पहले 6 बार सेक्स किया था मैंने, 7वीं बार बस होते होते रह गया था। और शादी के बाद भी उतनी ही बार किया होगा। कुछ बड़ा कांड करते हैं। भैया 6 पॉइंट्स ऑलरेडी पी चुके हैं, 2 और पी लेंगे, हो गया ना बड़ा कांड। 10 पॉइंट तो मैं सुबह मुंह में निकाल देता हूँ। 6 पॉइंट 6 पॉइंट में मशरूम मैजिक मशरूम कहाँ से लाए? ऐसा हो जाएगा। भाई मंगवा भाई। मैडम कम हियर। एंजॉय। प्रदीप भैया को मैजिक मशरूम चाहिए, थोड़ी सी। आपको पता है कहाँ मिल सकती? अरे तुम्हारे साथ चल पूछो। बेस्ट है बेंगलुरु बेंचोद। भैया आप प्लीज थोड़ा तेज चलाओ ना। पुलिस ब्रिगेड है आगे मैम। What the fuck do you want? हाँ, I'm drunk. तो? I just want to let you know that I'm 39 years old. I don't know how old you are. 26? 24. 24. बहुत एज गैप है। मतलब जब मैं 30 की थी, तुम 15 की थे। जब मैं 15 की थी और टैंकी के पीछे मेकआउट कर रही थी तो तुम पैदा हो रहे थे। हमें इन चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, तुम तो कूली हो, लेकिन मैं तुम सोचती बहुत हो। महसूस करो। कैसा महसूस हुआ? अच्छा। चलो इस बार अच्छे से भी ऊपर ले चलेंगे। एक सॉरी एक मिनट। हेलो। हाँ। What? Okay, I'm coming. Sorry, मुझे जाना होगा. I need to go. Sorry. Okay. Excuse me, sir. Sir, Akhil Rao and Kavanya Khattar. They are sitting there. Thank you, sir. कि मैं संभाल लूंगा, तू टेंशन मत ले। I'll handle the story. Stick to. What's going on, guys? I can explain. वो Are you drunk? प्रीति भैया कहाँ हैं? बेस्ट है बेंगलुरु बेंचोद। मशरूम कितना? 5000. It's okay. Police. Fuck. Oh shit. अरे no, sorry. Akhil. सुन तो लो। God, you're drunk too. हो क्या रहा है? What the hell is wrong with